तो मैं आपसे कहता हूँ ना कि जल्दी से थोड़ा ज्यादा काम करो, तेजी से काम करो और मर्सिडीज ले लो। इस मर्सिडीज को चलाने में बहुत मजा आता है। जब चलाओगे ना तब तो पता चलेगा, और बैठने में भी बहुत मजा आता है। अभी हम कोई चल रहे हैं 140, 150, 160 के बीच में आपसे बात कर रहा हूँ। ये थोड़ी सी स्पीड स्लो कर ली है। और ऐसी रोड है कुछ हिंदुस्तान में, यमुना एक्सप्रेसवे, जहाँ पे आप इतनी स्पीड से गाड़ी चला सकते हो। और ये सब इसके लिए करना क्या है, थोड़ा सा और ज्यादा लोगों को प्लान दिखाना है, थोड़ा और ज्यादा लोगों के साथ में बात करनी है, अपने 100% प्रोडक्ट यूज करने हैं। और ये काम तो हो गया, इसमें कौन सा बड़ा काम है। और आप उस ट्रैक पर हो जिसपे आप ये सब अचीव कर सकते हो, और आप करोगे, मुझे पता है। और पूरी अपलाइन टीम आपके साथ है। रियली वी आर एंजॉइंग। और मजे की बात तो है कि कोई ट्रेडिशनल बिजनेस का आदमी या कोई नौकरी वाला आदमी ये सोच भी नहीं सकता है कि वो ऐसी जिंदगी जी सकता है और ये सब पा सकता है वो सब। और यहाँ ये मौका है, कोई भी ऑर्डिनरी आदमी कैन बिकम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। देखो ये स्पीड हो गई कितनी, अब 165, 170। देखो देखो जरा, ये 170 तो पहुंच गए हम। और अभी ये रोड पूरी तरह से खाली है, जब से आप थोड़ी सी और मजा ले सकते हो इसका, थोड़ा मचका भी सकते हो। मचकाने में ही थोड़ा मजा आता है इसको। 176